the examination of the nose, examination of the throat, in the throat, tonsils and the larynx of lady. आप सुनिए, आपको पूरा यूट्यूब में मिलेगी, है ना, रिकॉर्डिंग करने दीजिए मुझे। खुलेगी क्या है now inspection of the chest, the chest kya bol raha hai, hello kya bol raha hai, the chest is to be examined, the shape, the size, the shape, what is the shape, normal shape is to be measured by the diameter. That diameter is either anteroposterior and the transverse. The ratio between the transverse diameter and anteroposterior is the 5:7, and the subcostal angle is the 70 to 90 degrees. So this is the normal shape of the chest. It is the shape of the chest, bony cage. Now you have to know whether there is any deviation of this transverse diameter and the anteroposterior diameter. If there is a deviation, that is abnormal. And then abnormally we can get the different types, barrel shape, the pear shape, the flat shape. इसके बारे में मैंने पहले आप लोगों को ये दिखा चुका था प्रीवियस क्लास में. हमको नॉर्मल में ध्यान देना है, इसलिए नॉर्मल में आपको ये याद रखना है कि डायमीटर की रेशियो कितनी है और उसके बाद में इसकी सबकोस्टल एंगल कितनी है. ये ऐसे देख के हम पहचान नहीं पाएंगे, ये हमको याद रखना है नॉर्मली क्या होता है. नाउ यू लुक थ्रू द स्पाइन. फॉर लुकिंग ऑफ द स्पाइन यू कैन जस्ट आस्क द पर्सन to sit straight, sit with you. Usually the spine is a curved thing. In this whole curved spine there is the curvature either inwards or outwards. Normal spine is lordosis. In the lordosis what is happening, there will be inner curvature at the cervical and the lumbar region. In the cervical and the lumbar region there will be the inwards. This is the normal and it is called the lordosis. The abnormals are kyphosis and coleosis. In kyphosis, outward, the outward in the thoracic portion will be the more outward, that is the kyphosis. Scoliosis, lateral, the lateral curvature of the spine will become more increased, not in cervical or thoracic or lateral lumbar, it is not mentioned, but it is told that there will be the curvature changes, that is the lateral curvature. You remember lordosis, you just remember the word name and the meaning, that is the kyphosis and scoliosis. Next we have to see the size of the chest. Usually the chest size is the small. The tall person has got the taller chest, but in children if the size is small, that is abnormal. And that is found in two conditions, one in the rickets and the adenoids. So under the inspection what we have, first is the shape, then side, then the rate of respiration. We have to count the respiration rate. Ask the person to lie comfortably, close his eyes, aankhein band kariye,
आंखें बंद रखिए, आप इनका पल्स को टच करेंगे, लेकिन आपका ध्यान रहेगा कि मूवमेंट देखने का, कि कौन सा मूवमेंट ज्यादा हो रही है, पहले हो रहा है, इधर थोरेसिक हो रहा है कि एब्डोमिन हो रहा है। थोरेसिक मतलब चेस्ट, एब्डोमिन मतलब पेट, आप कौन सी मूवमेंट पहले आ रहा है। नॉर्मली इन द मेल इट इज द एब्डोमिनल थोरेसिक एंड इन द फीमेल इट इज द थोरेसिक एब्डोमिनल। ये एबनॉर्मल चीजें आपको याद रखना है। एबनॉर्मली उल्टा हो जाएगा, एब्डोमिनल थोरेसिक और थोरेसिक एब्डोमिनल और आइदर थोरेसिक और एब्डोमिनल। सो दिस इज द मूवमेंट ऑफ द रेट ऑफ रेस्पिरेशन। ऐसे आपको काउंट करना है, रेट ऑफ रेस्पिरेशन काउंट करने के लिए आपको मूवमेंट को काउंट करना है, और टाइप ऑफ रेस्पिरेशन जो है आइदर थोरेसिक को एब्डोमिनल और एब्डोमिनल थोरेसिक। इट इज एबनॉर्मल, नॉर्मल इन पर्टिकुलर स्टेट्स, बट इफ इट इज रिवर्स दैट इज एबनॉर्मल। सो आई एम रिपीटिंग अगेन, द रेट ऑफ रेस्पिरेशन इज टू बी काउंटेड, हाउ मेनी टाइम्स द चेस्ट मूव्स अप एंड डाउन और एब्डोमेन मूव्स अप एंड डाउन पर मिनट। हाउ यू काउंट, यू जस्ट काउंट ऑन योर वॉच, लुक एट योर वॉच एंड काउंट द मूवमेंट पर मिनट, देन यू विल गेट द रेस्पिरेशन रेट। टाइप ऑफ रेस्पिरेशन आई टोल्ड यू हैव टू ऑब्जर्व द मूवमेंट ऑफ द आइदर द एब्डोमेन कम्स फर्स्ट और थोरस कम फर्स्ट। इफ द एब्डोमेन कम फर्स्ट द एब्डोमिनल थोरेसिक, दैट इज कॉमन इन द मेल। इफ द थोरस कम फर्स्ट दैट इज द एन एब्डोमेन कम्स लेटर दैट द थोरेसिक एब्डोमिनल दैट इज कॉमन इन द फीमेल। नाउ वी हैव टू लुक फॉर एक्सपांशन ऑफ द चेस्ट। In that, we have to take the measuring tape and at the level of the nipple, measuring, do you have the measuring tape? So, I thought, measuring tape, by the measuring tape, we have to examine, ask the subject to take the deep breath and the chest expansion will be more, 2000 or more, 2 feet or more, 2 inch or more. Usually, normally. Next, we have to look for rhythm of respiration. Very important to note the rhythm of respiration. Usually, there is a ratio in between inspiration and expiration 5:6. But on inspection, we cannot find out. But we have to observe whether the inspiration is deeper. डीपर मीन्स थोड़ा गहरी सांस ले रही है या कम सांस ले रही है या उसकी तेज सांस चल रही है, ये चीज हमको ऑब्जर्व करना है। नॉर्मली क्या होता है, इंस्पिरेशन के बाद में एक्सपिरेशन आएगा, इसमें कोई गैप नहीं होगा, कि ऐसा कोई पीरियड नहीं आएगा कि जिसमें कोई इंस्पिरेशन नहीं हो रहा है। अगर उसके इंस्पिरेशन एक्सप्रेशन नहीं हो रहा है, उस कंडीशन को बोलते हैं एपनिया। तो एपनिया नहीं होना है, नॉर्मल रेस्पिरेशन में एपनिया नहीं होना है। नॉर्मल रेस्पिरेशन में इंस्पिरेशन एंड एक्सप्रेशन में ड्यूरेशन को, ड्यूरेशन में कोई गैप नहीं होना है। एबनॉर्मली क्या हो सकता है, इंस्पिरेशन बढ़ सकता है, एक्सप्रेशन बढ़ सकता है, और चेन स्ट्रोक्स ब्रीदिंग एक अलग टर्मिनोलॉजी है, जिसमें कहा जाता है कि इसमें पर्सन क्या करते हैं, डीपली और फास्टली बहुत जोर से और गहरी सांस लेती है और उसके बाद में सांस उसकी रुक जाती है, माने बंद हो जाती है। इस टाइप के अगर रेस्पिरेशन देखते हैं किसी के शरीर में, वो होता है चेन स्ट्रोक ब्रीदिंग। और बायस ब्रीदिंग में क्या होता है कि जिसमें उसका स्लोली होता है और थोड़ा गहरी सांस नहीं लेती, थोड़ा स्मॉल सांस लेता है, शैलो सांस, शैलो रेस्पिरेशन। देयर विल बी द शैलो रेस्पिरेशन, फास्टर रेस्पिरेशन एंड एसोसिएटेड विद आइदर एपनिया और नॉट एपनिया। दिस इज द बायो, यू डोंट रिमेंबर, यू जस्ट फॉर योर एक्सपीरियंस आई एम टेलिंग यू, यू मस्ट गिव अटेंशन ऑन द नॉर्मल रेस्पिरेशन।
normal respiration regular, rhythm is regular, means inspiration में जितना time रहेगा expiration में भी उतना time रहेगा. और inspiration expiration आपको कैसे मालूम पड़ेगी, movement देखिए, chest का movement या abdomen का movement के rhythm को देखिए. ऐसा तो नहीं होगा कि इसमें कोई रुकावट आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो उसके रेस्पिरेशन रेगुलर है. और रुकावट आ रहा है, जोर से जा रही है, कम तेज से चल रही है, या रुकावट हो रही है, नहीं तय प्रॉब्लम. तो नॉर्मल में हमें ध्यान देखना है उसको, देख के लिए प्रैक्टिस की बात है. जितना आप पर्सन को देखेंगे, एग्जामिन करेंगे, उतना आपकी आँख बैठ जाएगी और आप बता सकते हैं इसका रेस्पिरेशन की रिदम कैसा है, नॉर्मल है या एबनॉर्मल है. इसके बाद में हमको देखना है वेन्स की प्रोमिनेंस, उसके लिए आपको चेस्ट में देखना पड़ेगा कि कोई प्रोमिनेंस या वेन्स तो नहीं है. उसके बाद में इसको पूरा मत लेना, ले रहेगा चेहरा नहीं लेना. और इसके बाद में ड्रूपिंग ऑफ शोल्डर्स, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ड्रूपिंग होती है. जस्ट लुक एट मी, इट इज कॉल्ड ड्रूपिंग ऑफ शोल्डर्स. द शोल्डर्स ड्रूप्ड एंड द पर्सन विल माने फॉलो और वॉक लाइक दिस, नेवर बिकम स्ट्रेट, दैट इज कॉल्ड ड्रूपिंग ऑफ शोल्डर्स. अब इंस्पेक्शन हो गया, मैं इसके समरी करता हूँ. पहले हमने क्या देखा, चेस्ट की शेप, फिर साइड, फिर स्पाइन का शेप, फिर रेस्पिरेशन रेट, रिदम ऑफ रेस्पिरेशन, टाइप ऑफ रेस्पिरेशन, एंड देन प्रोमिनेंसी ऑफ द वेन्स. बार बार रुक रहे हैं, नेटवर्क इशू है सर. नेटवर्क इशू है, वॉइस आपको मिल जाएगी. हम उन्हें बोला ना यूट्यूब में आपको भेज देंगे, अभी जितना सुन रहे हैं सुनते जाइए, है ना. और माइक को बंद करिए, है ना, हमें डिस्टर्ब हो. तो इंस्पेक्शन हो गया, अब हमको पर्कसन, पैल्पेशन. पैल्पेशन में पोजिशन ऑफ टैकलिया को पैल्पेट करना है. उसके लिए जहाँ पे टैकलिया नेक के बीच में है, मैनुबियम स्टर्नम की नॉच में आप उंगली को रखिए और अंदर ले जाइए और उसको ऊपर नीच करिए. करने में आपको मिडिल पोर्शन में टैकिया को फील होगी, जो रिंग लाइक स्ट्रक्चर है. आप अगर उंगली को इधर राइट साइड या लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो आपको ये महसूस नहीं होगी कि टैकिया कि राइट साइड में गया है कि लेफ्ट साइड में गया है. नॉर्मली क्या होता है, टैकिया बीच में रहती है और इसको ऊपर नीच करने पे हमको टैकिया की रिंग का स्ट्रक्चर की फील होता है. ये पोजीशन है टैकिया का एग्जामिन करने का, पोजीशन ऑफ टैकिया का. नाउ आता है मूवमेंट ऑफ द चेस्ट. आप बैठ गए, मूवमेंट ऑफ द चेस्ट के लिए आप पर्सन को बिठा के सामने और पीछे और एपिकल, तीन जगह, एक सामने, एक पीछे और एक एपिकल रीजन आपको एग्जामिन करना है. लंग्स का तीन पोर्शन होता है, अपर लंग, मिडिल लंग एंड लोअर लंग. तो देखिए मैं कैसे एग्जामिन करता हूँ. ये दोनों हाथ को दबा के रखना है, उनको बोलिए आराम से बैठे, स्मूथली बैठे. पर्सन को हाथ रखा, खींचते हुए थंब को बीच में लाया. ये लाने के बाद में उन पर्सन को एडुकेट करना पड़ेगा कि आप लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए. जैसे ये छोड़ता है तो आपके दोनों थंब की एक्सपांशन होता है. फिर देखिए, पीछे चले गए, रोकना नहीं है, सांस ले लिए, छोड़िए. रोकना नहीं है, सांस ले लिए. एपेक्स में लंग्स का थोड़ी सी पोर्शन जाती है, इसलिए इसका मूवमेंट बहुत कम होगा. सांस लीजिए,
थोड़ा सा गैप होगी, बात मत करिए कोई। तो ये आपका मूवमेंट ऑफ द चेस्ट हुआ। उसके बाद में कैलकुलेशन में आपको करना है वोकल पैरामीटर। इसमें पर्सन को एडुकेट करना पड़ेगा कि आप एक दो तीन एक ही नोट में बताइए, एक दो तीन बोलना है, बोलो एक दो तीन बस। जब मैं स्टेथोस्कोप की एक कोर से इधर रखूंगा तब तो आपको बोलना है, जब उधर रखूंगा तब तो दूसरे बार बोलना है। बोलिए एक दो तीन, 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 एक दो तीन। बोल दीजिए सामने किया, साइड में किया, आप पीछे में कर लो। एक दो तीन, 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 एक दो तीन। ले गए। तो हमने इसमें पैल्पेशन में, सॉरी ये वोकल रेजोनेंस में है, ये एक्चुअली वोकल पैरामीटर्स। पैरामीटर्स में आपको हाथ रखना है। बोलो एक दो तीन, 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 एक दो तीन। एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। ऐसे हाथ भी रख सकते हैं या ऐसे भी हाथ रख सकते हैं। एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। ये है वोकल पैरामीटर्स। इसमें आपको टच के द्वारा जो आवाज आती है आपके हाथ के अंदर में आएगा, आपको कितनी जोर से आवाज आपके हाथ से टकरा रहा है वो आपको फील करना है और कंपेयर करना है, कहीं पे हो रहा है कहीं पे नहीं हो रहा है। तो वोकल पैरामीटर आइदर इंक्रीज और डिक्रीज, नॉर्मली दोनों से एक ही जगह, दोनों जगह में एक ही फील होगा। सो दिस इज द पैल्पेशन। नाउ पार्कसन, पार्कसन आपको इसको पार्कसन आपको कैसे करना है, पहले दिखना है कि कहाँ पे करना है। दो रिब के बीच में जो स्पेस होती है उसमें करना है, दैट इज कॉल्ड इंटर स्पेस। रिब्स के ऊपर करना है और लाइन पे करना है। क्या क्या लाइन है? स्टर्नल के साइड की जो लाइन गई है पैरा स्टर्नल, क्लेविकुल के बीच में जहाँ लाइन गई है मिड क्लेविकुलर। पहले पैरा स्टर्नल दो हुआ क्योंकि राइट एंड लेफ्ट, मिड क्लेविकुलर दो हुआ, एंटीरियर एंटीरियर एक्सिलरी लाइन, मिड एक्सिलरी लाइन एंड पोस्टीरियर एक्सिलरी लाइन एंड पीछे में इंफ्रास्कैपुलर लाइन एंड पैराबोला। इसमें आपको कैसा करना है, आपकी जो हाथ चेस्ट के साथ में रहेगा दैट इज कॉल्ड प्लेक्सीमीटर। आपकी फिंगर आउटस्ट्रेच होना है, दो इंटरकॉस्टल स्पेस के बीच में आपको फिंगर को दबा के रखना है। मिडिल फिंगर्स की बीच का फिंगर्स को बोलते हैं फैलंग्स, तो मिडिल फैलंग्स को दूसरे हाथ के फिंगर से टोकना है, इसको बोलते हैं प्लेक्सर हैंड, इसको बोलते हैं प्लेक्सीमीटर। जब आप टोकेंगे या स्ट्राइक करेंगे इसमें आपको फेयरली जेंटली और आहिस्ते, जोर से नहीं, जैसे हम उस एक उंगली से दूसरे उंगली को मारेंगे उसमें आवाज है, उस आवाज की नोट को सुनना है। लंग्स में हमने पहले बोला था कि जब हम पार्कस करते हैं उसकी साउंड होती है रेजोनेंस। कोई हार्ड सब्सटेंस के ऊपर में जब हम पार्कस करते हैं तो होता है आपका डल, और पेट के अंदर में गैस बनी अगर रहता है तो वहां पे होगा टिम्पेनिक। सो दिस इज द रेजोनेंस।
जब हम हड्डी के ऊपर में, जैसे हम क्लेविकल के ऊपर में फर्कस करते, कोई आवाज नहीं। ये आवाज, देर इज नो साउंड, दिस इज कॉल्ड द डल साउंड। और यहां सुनिए, तो हमने कैसे मार रहे हैं, हमारा मूवमेंट रिस्ट में होगा, ऐसा नहीं जाएगा, ये ऐसा नहीं जाएगा, रिस्ट में इतना सा मूवमेंट में जो आवाज आएगी, ऐसा करके नहीं करना है, बट ऐसा करना है। तो इसमें जितना आवाज आएगी उतना ही आपका पर्कशन है। तो ये पर्कशन आपको ऐसे तरीके से किया जाता है, यूजुअली लिटिल लेस रेजोनेंट ऑन द लेफ्ट एपेक्स रीजन। सो दिस इज द पर्कशन। ऑस्कल्टेशन में वी हैव टू हियर द साउंड। लंग्स के ऊपर में जो साउंड सुनाई देता है, दैट इज द वेसिकुलर साउंड, और ट्रैकिया के ऊपर में जहाँ पे साउंड सुनाई देती है, दैट इज द ब्रोंकियल साउंड। साउंड क्यों होती है, रेस्पिरेटरी साउंड, जब बाहर की हवा अंदर जाती है और अंदर से बाहर जाती है, सो द एंट्री एंड एग्जिट ऑफ द एयर आइदर फ्रॉम द एयर टू द लंग और लंग टू द एयर, दैट कॉजेज द साउंड एंड दैट कॉल द ब्रेथ साउंड। ये ब्रेथ साउंड दो टाइप का है, एक ब्रोंकियल साउंड ब्रेथ साउंड एंड वेसिकुलर ब्रेथ साउंड। दोनों साउंड की कैरेक्टर अलग अलग है। ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड कहाँ सुनाए सुनना है, इसके पहले पर्सन को बोलेंगे, सर को घुमा देंगे, उनको बोलेंगे मुंह खोल के देखिए मेरे तरफ, मैं जैसे दिखा रहा हूँ जैसे मुंह खोल के ऐसे आवाज में कर रहा हूँ, ऐसा आवाज नहीं करना है आपको, मुंह खोल के श्वास अंदर लेना है और छोड़ना है, बीच में कोई आवाज नहीं होगी। अगर आप ये आवाज करेंगे, ये आवाज हमारी जो आवाज सुनना था उसमें मिक्स हो जाएगा, कोई आवाज में दिक्कत आएगी। तो इसीलिए पर्सन को पहले एडुकेट करना है, उसकी मुंह को थोड़ा घुमा देने का है एक नंबर, दूसरा पहले उसको समझाना है कि आपको कैसा करना है, मुंह खोलना है थोड़ा सा और हवा लेना है और छोड़ना है, करते रहिए। जैसे वो करेंगे फिर आप आवाज सुनेंगे। सांस लीजिए जोर से, हाँ जोर से, हाँ। ये हो गया ब्रोंकियल। वेसिकुलर में भी उसको चेहरे को घुमाना है और ऐसे मुंह खोल के लंबा लंबा सांस लेना है। यूजुअली ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड वेसिकुलर ब्रेथ साउंड पूरा चेस्ट में से इंफ्रास्कैपुलर रीजन में अच्छे से सुनाई देती है या आर्म पिट में। अब मैं दोनों साउंड की थोड़ा कंपेयर करूंगा, आपको क्या सुनना है, आपको आवाज सुनना है, कहाँ कब सुनना है, एक बार श्वास लेते वक्त, एक बार श्वास छोड़ते वक्त, मतलब इंस्पिरेटरी फेज एंड एक्सपिरेटरी फेज। ध्यान में रखना है क्या पूरी इंस्पिरेशन में साउंड सुनाई दे रहा है या कुछ पोर्शन में साउंड सुनाई दे रहा है, कुछ पोर्शन में साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, नंबर वन। नंबर टू, किस टाइप की, किस कैरेक्टर की साउंड सुनाई दे रहा है। जैसे ब्रोंकियल होगा ब्लोइंग साउंड, वेसिकुलर होगा ब्रोंकियल ब्लोइंग साउंड होगा हाई पिच्ड होगा। ब्रोंकियल साउंड वेसिकुलर ब्रोंकियल साउंड विल बी द ब्लोइंग साउंड एंड हाई पिच, बट वेसिकुलर साउंड इज लो पिच एंड रसलिंग साउंड। सो ये कैरेक्टर ऑफ द साउंड। ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड में इंस्पिरेशन पूरा पूरी सुनाई देगा, एक्सप्रेशन की थोड़ी पोर्शन सुनाई देगा, जो आखिरी पोर्शन होती है, मैंने लेटर फेज ऑफ
एक्सपिरेशन की आवाज आपको सुनाई देगी। वेसिकुलर में, वेसिकुलर में पूरा इंस्पिरेटरी फेज का साउंड सुनाई देगी, एक्सपिरेशन का लेटर फेज का सुनाई देगी, बट ब्रोंकियल में दोनों आवाज सुनाई देगी। वेसिकुलर में ब्रोंक इंस्पिरेशन साउंड एंड एक्सप्रेशन साउंड के बीच में कोई गैप, मतलब कोई आवाज नहीं सुनने का या पॉज नहीं होगी, माने कंटिन्यूस साउंड होगा। वेसिकुलर ब्रोंकियल में साउंड में गैप होगी, इंस्पिरेशन आराम से सुनेंगे, थोड़ी देर के बाद में गैप होगी, माने कोई साउंड नहीं सुनाई देगा, उसके बाद में फिर साउंड सुनाई देगा। तो ये तीन चीज को आपको ध्यान में रखना है, और इन तीनों चीज को ध्यान में रखते हुए इसको कंपेयर करना है और इसके कान में आपको आवाज को बिठाना है। ये भी प्रैक्टिस करेंगे, जितना जितने लोगों को आप देखेंगे तो उसकी साउंड सुनेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो आपके कान में ये आवाज बैठ जाएगी, तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकेंगे ये ब्रोंकियल है, ये वेसिकुलर साउंड है। सो दिस इज, इसके बाद में कुछ वोकल, ये तो ब्रेथ साउंड हो गया। दूसरा है वोकल रेजोनेंस, जो मैंने पहले बताया था कि स्टेथोस्कोप की चेस्ट पीस को आप रखेंगे, पर्सन को एडुकेट करेंगे, आपको देखे सुने, आपको बोलना है एक दो तीन, रेगुलरली बोलना है, कभी आवाज़ कम ज़्यादा नहीं करना है, जैसे मैं कह रहा हूँ एक दो तीन। जब हम स्टेथोस्कोप इधर रखेंगे राइट साइड में रखेंगे तब आपको एक बार बोलना है, जब लेफ्ट साइड में रखेंगे तब एक बार बोलना है, ठीक है। एक दो तीन, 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 ऐसे आपको लंग्स के सामने, लंग्स के माने चेस्ट के सामने, चेस्ट बैक में और साइड में आपको सुनना है, और अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक, अपर लंग, मिडिल लंग एंड लोअर लंग, अपर लंग इतना पोर्शन, मिडिल इतना पोर्शन एंड लोअर, ये तीनों जगह में अलग अलग सुनना, कंपेयर करना। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, कभी भी आपको राइट साइड में अगर कोई एग्जामिन कर रहा है तो लेफ्ट में तुरंत कर रहा है, इसका मतलब यह है कि कंपेरेटिव करना है कि कहीं पे कम ज्यादा तो नहीं हो रहा है, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखना है और इसको प्रैक्टिस करना है। तो क्लिनिकल एग्जामिनेशन रेस्पिरेटरी सिस्टम इतना सही है। इसके बाद में और कुछ साउंड सुनाई देता है जो एबनॉर्मल साउंड है, जैसे रोंकाई होता है, राल्स होता है और प्लूरल राव होता है। रोंकाई में क्या होता है, बांसुरी जैसे आवाज, माने आवाज को कुछ ने रोक दिया होगा। जब ब्रोंकस में ऑब्स्ट्रक्शन होता है तब इस टाइप का साउंड सुनाई देता है, इट इज कॉल्ड रोंकाई। रोंकाई की दूसरी आवाज, इस साउंड की दूसरी दूसरे टाइप में बोलते हैं ड्राई साउंड, और राल्स क्या होता है, मॉइस्ट साउंड, जैसे कोई गिलावट है या म्यूकस सिक्रेशन जहाँ पे ज़्यादा है तो उसमें राल्स सुनाई देगा। जैसे हमने देखा होगा कि पानी के अंदर में बुदबुदाते थे कोई पाइप लेके जैसे आवाज़ आती है, उस टाइप की आवाज़ आपको यहाँ पर सुनाई देगा राल्स में। और प्लूरल राव, जैसे कोई हम दो कागज को घिसने पे जैसे आवाज आती है, उस टाइप की आवाज सुनाई देगा, दैट इज इन द प्लूरल राव। ये रोंकाई, राल, प्लूरल राव, ये सब एबनॉर्मल साउंड है। सिर्फ आपको साउंड के बारे में जानना है ना, आपको मैं सुनाऊंगा या आपको प्रैक्टिस करना है। आपको ज़्यादा ध्यान देना है ब्रेथ साउंड में, ब्रेथ साउंड की ब्रोंकियल एंड वेसिकुलर साउंड को सुन के आपको बताना है। एग्जामिनेशन में आपको मैं सब्जेक्ट दूंगा, आपको एग्जामिन करना है, एग्जामिनेशन में आपको ध्यान देना है कि पर्सन की किस एरिया, कैसे उसको काउंसिल करना है, कैसे उसके बॉडी के पोजीशन होना है, कैसे आप खड़े रहेंगे, किस टाइप में आप खड़े रहेंगे, ये सारी चीज़ें आपका स्मार्टली करना है और इसी में आपका नंबर मिलेगा। मेरे ख्याल से मेरा ये पहला प्रयास है प्रैक्टिकल की ऑनलाइन के थ्रू, कुछ गलतियाँ हो सकती है, उसका आगे करेक्शन कर दिया जाएगा, उसके लिए आप अपना फीडबैक दीजिए। धन्यवाद माय गेस्ट। ठीक है।